हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त पीडीएम। तो मैं आपको आज बताने वाला हूं साउंड का मैजिक। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको साउंड का मैजिक बताने वाला हूं। तो ये साउंड का मैजिक है, तो मैं आपके सामने में एक साउंड प्ले करूंगा। तो इस साउंड को सुनने के लिए आपको चाहिए होगा ईयरफोन, या आप ले सकते हैं हेडफोन। उसके बाद अपने मोबाइल का वॉल्यूम फुल करना है। उसके बाद अपने आँखों को कुछ इस तरह नहीं दोस्तों, कुछ इस तरह आपको बंद कर लेना है आँखों को। उसके बाद बंद करने के बाद आपको क्या करना है, कुछ इसको ध्यान से सुनना है दोस्तों। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट की स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आपको कैसा लगा? अगर आपने हेडफोन या ईयरफोन से सुना होगा तो आपको अच्छा ही लगा होगा। और कमेंट में बताइएगा कि इस तरह का आपको वीडियो देखना है, तो मैं और इस तरह के वीडियो बना दूंगा दोस्तों। और लाइक, कमेंट और शेयर तो ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। आज के वीडियो में इतना ही, तो बाय बाय दोस्तों।